इस ठंडे ठंडे हेल्दी लो कैलोरी ब्रेकफास्ट को खाकर आपका वजन भी घटेगा और इसे बनाने के लिए किचन में भी नहीं जाना पड़ेगा। दैट इज एब्सोल्युटली परफेक्ट फॉर वेट वॉचर्स एंड समर फ्रेंडली। इसे बनाने के लिए चिया सीड को सोक करके साइड में रखेंगे एंड दही को अच्छी तरह से विस्क करेंगे अंटिल इट गेट्स स्मूथ टेक्सचर। उसके बाद मैंगो चंक्स इसमें ऐड करेंगे, मिक्स कर लेंगे। एज आई सेड कि ये हेल्दी और वेट लॉस फ्रेंडली ब्रेकफास्ट है, लेकिन इसी के साथ साथ ये एक लो कैलोरी बेस्ट डेजर्ट भी है। लेकिन डेजर्ट खाकर किसका वजन घटता है भाई, मीठा खाकर तो वजन बढ़ता है। दैट्स व्हाई आई एम यूजिंग अ नेचुरल एंड हेल्दी सब्स्टिट्यूट फॉर शुगर, दैट इज जिंदगी स्टीविया। तो इस बढ़ती हुई गर्मी में कुछ हेल्दी और टेस्टी खाना है तो इस रेसिपी को जरूर ट्राई करना। दिस इज ट्रूली यम।